तो अगला सवाल हम पेश कर रहे हैं 50 लाख रुपए के लिए। आए, छोटा मोटा अमाउंट खत्म मेरा हो गया। सवाल एक 50 लाख देगा कौन तेरा बाप? वो जिसका शो है उससे पूछो यार। तो लीजिए 50 लाख रुपए के लिए अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर। छींक मारने से पहले इंसान कैसी कैसी शक्ल बनाता है? आपके ऑप्शंस हम आपको दिखाएंगे, बताएंगे नहीं। वी विल हेल्प यू विद सपना। आप जरा हमारी मदद कीजिए प्लीज। तो छींक मारने से पहले आदमी कैसी शक्ल बनाता है? ऑप्शन ए, एक ऐसे रहते हैं, ऑप्शन बी, थोड़ा लेफ्ट साइड में, एक ऐसे रहते हैं, ऑप्शन सी। ये आप बनी रहे ऐसे ही। ऐसा मैं देखी थी एक को छिक मारती। इनको देखी थी। मैंने भी देखा था, इन्होंने छींक मारी, खुद का ही मुंह उतर के उतर गया, फिर उठा के मुंडी रखी। आप ऐसा ना क्या करें। तो बताइए कौन सा ऑप्शन आपको सही लगा? ये साइड वाला ज्यादा मुझे सही लग रहा है, साइड वाला। साइड वाला है। हाँ, बिल्कुल सही जवाब। आप लोग जीतते हैं 50 लाख रुपए। कहाँ है? वर्बल ट्रांसफर होंगे। 50 लाख रुपए इनके अकाउंट में डाल दो। मैंने 50 लाख ट्रांसफर कर दिए आशुतोष राणा जी के अकाउंट से। इसके अकाउंट से निकाल रहे हैं वो बताना नहीं है, बदतमीज। ए, तू बदतमीज। अबे शट अप। यू शट अप। ये छोड़िए यार, ये पागल हो गया है, थोड़ा ज्यादा बोल रहा है आज। रिस्पेक्ट पता नहीं कहां चला गया। कोई बात नहीं, ये रहा अगला सवाल आप लोगों के कंप्यूटर स्क्रीन पे। काली पहाड़ी को काली पहाड़ी क्यों कहा जाता है? ऑप्शन ए, धूप में खड़ी खड़ी टैन हो गई। ऑप्शन बी, डाकुओं की काली करतूतों की वजह से काली हो गई। ऑप्शन सी, वो बाकी पहाड़ियों से जलती है इसलिए जल जल के काली हो गई। या ऑप्शन डी, वो ब्लैक एंड व्हाइट फिल्मों में काली थी, फिर जब कलर आई वो बोली छोड़ो यार क्या कलर चेंज करना, तो काली। तो बताइए। हम एक्सपर्ट सजेशन लेना चाहते हैं। एक्सपर्ट बता। अरे मैं बताना चाहता हूँ, काली पहाड़ी काली इसलिए क्योंकि काली है, और क्या है। छोटा सा सवाल है, इसमें कौन सी पूछने वाली बात है? अरे ये किसका बजा? मेरा बजा। हेलो, आज सुलभ चाल ले, 50% डिस्काउंट चल रहा है। और जाड़िए, जा 50% डिस्काउंट चल रहा है, जा फाट ले अपनी जिंदगी। मस्त बोले अंकल, इसको पूरा सूट करता है। ज्यादा मजा लेने का जरूरत नहीं है, समझी ना? बैठे रहो अपनी जगह पे। क्या ऐसा बकवास सवाल पूछ रहे तू इधर? हाँ, ढंग का सवाल पूछना। तो क्या तेरे को क्या है? नहीं पूछते क्या कर लेगी? क्या कर ले? तेरे को प्रॉब्लम है क्या? डरती है क्या तेरे से? मैं डरती है क्या? मैं डरती है क्या तेरे से? बात कर रही है। मैं डरती है। अच्छा, मैं आपको बता दूं, ये तो ऐसे आए थे, मेन मैं ही हूं। अब वक्त है सेल्फी का। भूमि, आप मेरे पास आ जाओ। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे शो पे आने के लिए। हग भी।
काली काली माटी सानी आत्मा को धोना बहे आधा धर्म लिए आधा कांधे पे वो रहे पुण्य के खेल में पाप का भागीरे भोर भी लाल गए रात की ही जागीरे बाहिरे भागीरे हाँ जी सर क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। जोरदार तालियां हो जाएं बॉलीवुड में फोक गायकी है जाने माने सिंगर मामे खान साहब के लिए। सर कमाल है सर। अर्चना मैम आपने देखा पीछे अंकल आपको देख के क्या अच्छा ये ऐसा होता है जब आपको ना कॉम्प्लीमेंट्री एक्स्ट्रा चीजें मिल जाएं। ये घर से आए थे सिद्धू जी सोच के ऊपर से मिल गई आप। मैं अभी मैंने देखा अभी मूंछों में 2 काले बाल आ गए आपके। अंकल क्या मजा आ रहा है अर्चना जी के सामने? इनको देखकर मुझको बहुत मजा आई। इनको देखकर मुझे बहुत मजा आई। पूरे हिंदुस्तान की प्यारी है हाँ जी। अपनी अर्चना। अपना नाम हिंदुस्तान रखा है आपने? पर बड़े क्यूट लग रहे थे आप अंकल डांस करते हुए। थैंक यू वेरी मच। इनको देखकर मेरी मूंछों में भी 2 बाल सफेद हो गए। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू, शुक्रिया, धन्यवाद आपका। सर बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे शो में आके अपनी गायकी से अपने सुरों से 4 चांद लगाने के लिए। थैंक यू सो मच सर, शुक्रिया, धन्यवाद सर। आइए। For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.